यार हम लोगों को एक चिड़िया मिली जो कि बहुत ही ज्यादा डैमेज हो रखी है। पता नहीं इसको क्या हो गया है। एक तो बहुत ही छोटी चिड़िया जिंदा है लेकिन उसकी हालत बहुत बुरी है। उसको तो बहुत डैमेज हो गया है। ओ, चोट लगा हुआ है इसको तो। अरे तो दर्द क्या पता है बच्चे की कि नहीं, आई डोंट नो अबाउट दिस। इसमें अभी हम लोग इसके चोट में यहाँ पे लगा हुआ है, देख सकते हो तुम लोग। मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे हल्दी लगा दे रहे हैं हम लोग ताकि इसको चोट का दर्द कम हो जाए, तो दर्द को कम कर सकूँ मैं। ट्राई तो मैं फुल कर रहा हूँ कि इसको बचाया जा सके, लेकिन अब हमारे पास कोई डॉक्टर है नहीं और हम खुद भी डॉक्टर है नहीं, तो ऐसे बचा सकते हैं इसको। हल्दी तो लगा दे रहे हैं, क्या किया जाए इसको बचाने के लिए मुझे नहीं पता, एंड आई एम ट्राइंग माई बेस्ट। मैंने ले आया सुई। यार ऐसा सीन देख के मेरे को बहुत बुरा लगता है दोस्तों।